हाँ तपन दादा, क्या हाल चाल है? ठीक है। अब तो ठीक हो? आप ठीक हो? हाँ, अब तबीयत कैसी है? अब ठीक है। कोई परेशानी है? कोई परेशानी ना आया। अच्छा ये तो तुम्हारा तबीयत कैसे खराब हुआ था? कितने दिन पहले खराब हुआ था? अगली मंगलवार से मेरा तबीयत बहुत ढीला हो गया था। क्या क्या हो गया था? वही खांसी जुकाम बुखार। फिर मैंने शाम को घर पे आ गया। परेशानी क्या थी? वही खांसी जुकाम और बुखार। इसके अलावा? इसके अलावा थोड़ा सीने में दर्द था। थोड़ा सांस लेने में दिक्कत हो रहा है। और मगर टेस्ट वगैरह किया नहीं है। नहीं, वो खाने पीने में टेस्ट आ रहा था, सूंघने में कुछ? खाने पीने में तो कुछ न टेस्ट ना आ रहा था, ना कड़वा लग रहा था, ना सारा मिर्ची लग रहा था, ना कुछ लग रहा था। और सूंघने में? सूंघने में भी क्षमता नहीं थी। फिर आपने क्या लिया? हमने खांसी का सिरप लिया है गर्म पानी पे। कैसे लिया ये? 2 ढक्कन। नहीं, गर्म पानी कितना लिया? वही चाय की बराबर छोटी गिलास का। हाँ, आधा गिलास। अच्छा, और उसमें ये कितना डाला? 2 ढक्कन डाला है। और क्या डाला इसमें? फिर तुलसी डाला है। इसी से ही हमारी कितना डाला ये तुलसी? बस 5 बूंद। 5 बूंद। दिन में कितने बार लिया ये गर्म पानी में डाल के? जो 3 बार लिया। तो इससे फायदा मिला? इससे फायदा मिला है। अच्छा अच्छा, इससे ठीक हो गया? सांस लेने की मतलब सबसे भी ठीक हो गई? सब कुछ ठीक हो गया। अच्छा, अब टेस्ट आना चालू हो गया? अब टेस्ट आना चालू हो गया। हमको आप कोई तकलीफ नहीं है। कोई परेशानी नहीं है? कोई परेशानी नहीं है। इनको रखो। अच्छा बताना, हिल के परेशानी नहीं है? कोई परेशानी नहीं है। सांस लेके खींच के? अरे सांस तो बहुत बढ़िया है। अच्छा, कोई दिक्कत नहीं है? कोई दिक्कत नहीं। यानी आप काम पे जा सकते हो? जा सकता हूँ। यानी 10-12 दिन में ठीक हो गए इससे? 10 दिन में ठीक हो गया। अच्छा ये बताना कि ये सारे लक्षण तो कोरोना के, तुमको भी अंदर से महसूस हुआ कि क्या हमको भी कोरोना हो गया? ऐसा हुआ कुछ फील? अरे हमको तो लग रहा था मैं मर जाऊंगा। है? ऐसा हो रहा था। क्यों? वही सांस बंद हो रहा था, सांस लेने में दिक्कत हो रहा था। डॉक्टर भर्ती करेगा? खा नहीं पाता था, कुछ भी नहीं आ रहा था। डॉक्टर भर्ती करेगा? भर्ती अगर चाहता कहता तो भर्ती कर लेता। तो दादा ये मानोगे इसमें तुलसी में ताकत है? बहुत ताकत है इसमें। अच्छा। सब ले। हाँ। मैं तो कह रहा हूँ दुनिया का सब आदमी 5-5 बूंद बार करके ले। अच्छा, जिंदगी बच जाएंगे उसका। तो यानी आयुर्वेदिक में दम है? दम है। यानी कोरोना से हम आयुर्वेदिक दवाइयों से लड़ सकते हैं? लड़ सकते हैं। कोरोना आयुर्वेद से ठीक हो सकता है? आपको विश्वास है? आप ठीक हो चुके हैं? ठीक है दादा, राधे।